हेलो दोस्तों, तो स्वागत करते हैं एक और नए व्लॉग में। तो दोस्तों आज कुछ काम नहीं था, आज लौट रहे थे घर पे। तो ये देखो पीछे एक साइड बना रखा हमने जो जाएगा आजकल में। तो दोस्तों दिखा दूँ मकल है आज के चल रहा, फिर नुगा हो गया, नुगा व्लॉग नहीं बनाता। और दोस्तों मेरा कैमरा ना रात के मामले में ख़राब हो रहा है। अब एकदम तो नया लेने का भाई बहुत है नहीं, और जो हम इतने अमीर होते हैं तो डीजे का काम करे नहीं थे। और दोस्तों दिखाऊंगा मतलब मैं अपना गोदाम, आज तो मैं सारा अपना गोदाम दिखाऊंगा। और छोटी गाड़ी ख़राब भी हो गई थी हमारी कल, छोटा गोदाम और बड़ा गोदाम और सारा माल दिखाऊंगा आज मैं। ये हमारा अपना नसीम भाई, ये भी लौट रहा है, इसकी भतीजी, हमारी भी भतीजी है वैसे। और ये पुराना रिकॉर्ड जो वीडियो देखते हो तुम शायद, पुराने गाने पुराने तभी से रहे वे है, तो दिखाता हूँ आप। तो दोस्तों देखो, 2 बेस 3 टॉप और एक हाइस का डंडा, ये एक कस्टमर भाई ने बनवा रखा। और ये एम्पलीफायर रखिए। और ये देखो ये है वो पुराना जुगाड़ जिस पर तवा रखा जा पुराना। फिर ये नई 1601 रखी, और ये भी सेम वही प्रोडक्ट है। देखो मेरा कैमरा की ढाल कर जान देगा। तो दोस्तों ये 4 लाइनर है, ये आइस का वो है मिक्सर, ये लाइट वाला स्टैंड है हमारा, और ये 4 बेस जो से मैं चलाया करूँ। और ये एम्प्टी, और ये कुछ एम्पलीफायर। और दोस्तों देखो कैमरा, देख रहे हैं ऐसा हो रहा मेरा कैमरा। और ये हमारा छोटा सा बाहर का लुक, ये छोटी गाड़ी हमारी। और इधर है अपना गोदाम, वो भी दिखाऊंगा। और ये है अमन, क्या नाम है तेरा? अरशद भाटी। और तेरा क्या नाम है? अमन भाटी। क्या कहते हैं? ये दोस्तों मेरा जनरेटर छोटी गाड़ी का, इसी में लगा रहा है। हम कोई मतलब ऐसे बगल गाड़ी नहीं चलाते, ये हमारी गाड़ी ऐसी खुली रहे। लिया 2 हॉर्न ठा गए, गाड़ी के काट गए, अब यू इन्हें बना होगा नसीम। आज ही बना देगा इन्हें, ये खोलने लगा इन्हें। देखता हूँ दोस्तों कैसा काम करेगा। इन्हों कहता मैं अपना आप ठीक कर दूँ। ये 2 हॉर्न है, इसमें देखेंगे कौन सा ये ठीक कर पाओगे। जो है टेस्टर, लग गया भाई काम पे। आज मेरे ख्याल से ठीक ही करके माननेगा। बज नहीं रही है। तो इसका कार्यक्रम चालू है, देखा गया जो बंदेगा कि नहीं ने क्या करके रहेगा। अगर किसी को अपना हॉर्न ठीक करना हो, अगर इसमें ठीक हो गया तो अपना धाड़ी तम भी कर लियो। और बच गया बच गया बच गया। भाई वाह, एक और। तो दोस्तों एक हॉर्न तो इन्हें कर दिया ठीक।
दुकान वाला नु कहता खराब हो रही है। ले भाई ये कौन तो हो गया, ठीक है व्यू कर। दोस्तों यू लग गया जब होरण को इसमें बांधा, कल खोल लिया था इनने। यही है हमारी डेली लाइफ, और क्या है। अमन चलते हैं तितली पकड़े। चल बाज गए। भाई